ये नोट 7 प्रो नोट 8 है, सॉरी। इसका ये वाला दो इसमें वो नहीं है, कनेक्टर नहीं है। इसमें देख सकते हैं, इसमें है ये दोनों का वजह से स्पीकर गाना नहीं बज रहा है, इसका स्पीकर नहीं बज रहा है। तो अभी हम इधर से निकाल के ये वाला में डालेगा, उसके बाद गाना बजेगा। गाना का कनेक्टर है ये स्पीकर का, कस्टमर एक लेके आया था, उसमें ये नहीं था, तो इसको हम चेंज करके दिखाएगा। ये वाला कनेक्टर देख सकते हैं, दोनों में डिफरेंस इसमें है, एक में नहीं है। ये एक है ये वाला, इसमें लगाएगा निकाल के। चलो इसका हम कनेक्टर निकाल रहे हैं। ये रहा, एक पीस निकल गया है, एक पीस निकल गया है। मोबाइल ऑन करते हुए साउंड आ चुका है, और एक बार चेक करते हैं इसका रिंगटोन जाके अंदर में चेक करते हैं, ताकि स्पीकर नहीं बज रहा है इसका। ये रहा आपका, वो कनेक्टर वजह से नहीं बज रहा था, कनेक्टर इसका साउंड वाइब्रेशन।